अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आज हम बात करने वाले हैं फ्रिज और एसी के गैस के बारे में। जैसा कि हमारे पास 4 अवेलेबल हैं गैस की क्वालिटीज़। 4th नंबर पर है R410A और 3rd नंबर पर है फ्रीज़र 22 और 2nd नंबर पर है R134A। ये भी फ्रिज में भी डलती है, एसी में भी डलती है। और हमारे पास है पहले नंबर पर जो नंबर 1 है वो है R22। ये नंबर 1 क्वालिटी है, अमेरिकन गैस है। अस्सलाम वालेकुम।